राजधानी विपुल परिमाण कप सिरप जबत होइछ। एसटीएफ बड़ धरणर चढ़ावर खबर आछि एवं ए चढ़ाव बेले धरा पड़छि कप सिरप ए बड़ व्यापार सिंडिकेट। एक लॉजिस्टिक्स कंपनी 71 पेटी 8520 बोतल रेस्टोरेंट टी कप सिरप ये जबत होइछ। ए सबु कोडिन कप सिरप अहमदाबाद भुवनेश्वर आस्तला। ड्रग्स कंट्रोल डिपार्टमेंट एवं एसटीएफ मिलित चढ़ाव करी ए सब कप सिरप जबत करछि। जार एक्सक्लूसिव चित्र आमे आपनको देखुछु जे केते परिमाण रे कप सिरप आपण माने देखंतु। जेंति मु कहली जे कोडिन युक्त राजधानी रे कोडिन युक्त विपुल परिमाण कप सिरप जबत करा जायछि। एसटीएफ रो ये बड़ धरणर चढ़ाव जेतबळे कि ए कप सिरप रो बड़ सिंडिकेट ए व्यापार धरा पड़छि। एक लॉजिस्टिक्स कंपनी 71 पेटी 8520 बोतल रेस्टोरेंट टी कप सिरप जबत होइछि एवं ए सबु कप सिरप कोडिन कप सिरप अहमदाबाद भुवनेश्वर आस्तला। ड्रग्स कंट्रोल डिपार्टमेंट एवं एसटीएफ मिलित चढ़ाव करी ए सबु कप सिरप को जबत करछि। टोटल 71 पैकेट थिला एवं ईच पैकेट रे 120 बोतल थिला जोटा कि हमर 8500 समथिंग होउछि। तो आमे सेगुडा को एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट आगे सेगुडा सब बाहर करी आमे गणी करी सीज करू जहाँ पाराफन्या अच्छी तापर आमे जीवु ए कौठू आसीथिला केमिति आसीथिला जेहेतु एटे कोडाइन कप सिरपटा एटा गोटे थेराप्टिक यूज हेबार कथा। एते ह्यूज अमाउंट रे गोटे जगह को एकाथरे के लॉट रे आसुची ता माने एटा निश्चित भाव में गोटे जमी आप कहले जे निशा कारबार एटा भी व्यवहार करा जाउची आ एटा नार्को ये नार्कोटिक्स ये आसुची बोलिक एटा गोटे केस। आम सहित सीनियर रिपोर्टर निरंजन रेड्डी जोड़ी। निरंजन पुणी कप सिरप ताकू नहीं बड़ चर्चा एते परिमाण लॉट कहा पाखक आसुला लॉजिस्टिक्स कंपनी माध्यम दे एवं जो कथा वर्तमान सूचना आसी कोडिन कप सिरप अर्थात ये निशा व्यवहार होता कप सिरप। देखंतु एसटीएफ को एक सफलता मिली। आज भी गोटे बड़ धरणर रेड करके उभय ड्रग्स कंट्रोलर एवं एसटीएफ मिलित चढ़ाव जरिया आज ये जो फुलनखरा मध्यस्थ थिबा जातीय राजपथ कड़े जो रही एआर लॉजिस्टिक जोटा कि सारा देशर विभिन्न प्रकार जिनस आसिकी एठी सारा ओडिशा को बंटा जाए जो लॉजिस्टिक्स जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम रही गोदाम रे चढ़ाऊ करके 71 पेटी जोटा कि 8520 बोतल जबत करा जायछि एवं उभय कटक ड्रग्स इन्स्पेक्टर एनफोर्समेंट स्क्वाड एवं भुवनेश्वर ड्रग्स इन्स्पेक्टर एनफोर्समेंट स्क्वाड तापर एसटीएफ एवं अन्य अधिकारी मानक मिलित चढ़ाऊ करिसंती एवं जबत करा जायछि। कोनसे एक सूत्ररु खबर मिलिला ड्रग्स कंट्रोलर को जे एक बड़ धरणर जोटा कि बेआईन भावरे कप सिरप चालान करा जाउछि। ए चालान रो मास्टर माइंड किए ता मध्ये एसटीएफ नजर रे रहिसंती। केवल गणमाध्यम सामने घोषणा करा जाय नै एथि पई जे मास्टर माइंड कुआडे फेरार हे जाय पारे किंतु अति शीघ्र ताकू गिरफ करा जिवो एवं लोकलोचन को अणा जिवो एवं सांबादिक सम्मेलन करिकी सेही मास्टर माइंड टी किए एते संख्यक कप सिरप केउथि पई आनिथिले जहाँ सूचना रही कप सिरप भुवनेश्वर बालेश्वर को जाइथा एवं बालेश्वर विभिन्न जो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट बा बॉर्डर स्टेट सहित विभिन्न लोकों को ये बंटा जाइथा। यही जो कप सिरप की आप जानी यह खाइबा द्वारा लोके निशासक्त हो जाती निशा प्रबल होता है जोटा कि पाखापाखि कोमा अवस्था को चली जाती लोक बोली सूचना रही जोटा कि एटा कोडिन कप सिरप कहुच्छी अहमदाबाद भुवनेश्वर आसाला। यार किछि दिन तले यही एसटीएफ आउ एक लॉजिस्टिक गोदाम रु मध्य पाखापाखि 12,000 पेटी सेठी जबत सीज करितला एवं जबत करितला मध्य सेमानक विरुद्ध रे कड़ा कार्यानुष्ठान निया जायतिला एवं एई जो मास्टर माइंड आज जो चढ़ाऊ हैला वीआरएल लॉजिस्टिक गोदाम रु यार मास्टर माइंड किए ये जो अहमदाबाद रु मगई भुवनेश्वर को जेहेतु भुवनेश्वर ये जो वीआरएल लॉजिस्टिक गोटे बड़ लॉजिस्टिक ट्रांसपोर्ट निश्चय तमाम प्रश्नवाची सृष्टि करुछि। एते कहा पाखक आस्तुला एवं एते परिमाण रे कोडिन कप सिरप जहा को कि निशा कारबार रे विगत दिन मानकर देखि जे दर्शक बंधु जे व्यवहार करा जाउतला तो एबे भी आशंका जे एगुडी को भी निशा कारबार पई ही आस्तुला। बहुत धन्यवाद निरंजन। परिस्थिति पर नजर बने रखथांतु।